तो दोस्तों, यदि आप Realme Narzo 70X 5G का फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत स्लो हो गया है या आपका स्पीकर फट गया है, चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, यह सेटिंग आपके फ़ोन में होता है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा हो, चाहे स्लो आवाज़ आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। और भी एक इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पे मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme Narzo 70X 5G का फ़ोन यूज करते होंगे तो आपको आना पड़ेगा फ़ोन के सेटिंग में। तो चलिए सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको आना है एडिशनल सेटिंग में। तो चलिए एडिशनल सेटिंग में आना है, देन एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है। अब आपको हियरिंग पर तीसरे नंबर पर यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो दिखाई देगा, यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ बहुत ही बूस्ट हो जाएगा, बहुत ही फास्ट हो जाता है। तो फर्स्ट सेटिंग आपको यह कर देना है। इसको करने के बाद अब आपको बैक आना है। मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो अब आपको दोबारा एडिशनल सेटिंग में आना है, देन यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने जा आता है तो अबाउट डिवाइस में जाने बाद वर्जन पर जाने बाद 4 ऑप्शन मिलेगा। सबसे ऊपर वाला पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। तो अब आपको नीचे आना है। सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम सेटिंग दिखाई देगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। इससे आपका आवाज़ स्लो हो जाता है, चाहे आपका बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होता है, तो इसको ऑन करना होता है। जब इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा, बहुत ही फास्ट आवाज़ देगा। तो यही बस आपको 2 सेटिंग करना है। यदि आप Realme Narzo 70X 5G फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड एंड स्क्रीन का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।